1.5 महीने से ले रहे हो। जी, निवास स्थान बिहार का ही है आपका? बिहार का है। ठीक है, देखो मैं आपको बताऊं, इसमें जो चेंजेस आए ना, ये डॉक्टर साहब ने बताया आपको? नहीं सर, डॉक्टर साहब ने नहीं सिर्फ बताया। उन्होंने यही ये कहा बताया कि डिस्क खिसक गई और नस दब रही है। नस दब रही नस दब रही है ना, तो ये देखो, इसमें नस के जो ये दिए हुए ना, ये L4, L3, L1, इस सारे वर्टिब्रास में चेंजेस आ रहे हैं। और जो आपका L5 है, ये देखो, ये काला काला जो दिख रहा है ना यहाँ से, है। ये डिस्क स्लिप हो रही है बाहर की तरफ। तो ये क्या कर रही है, नस दबा के पूरा पैरों में रेडिएटिंग पेन आपको। ये वाला जो पार्ट है ना, ये L5 वाला, यहाँ कंप्रेशन जा रहा है इस वाली, इसमें तो अपन को ये वाला करेक्शन करना पड़ेगा। और L4 L5 दोनों में कंप्रेशन जा रहा है बाहर की तरफ, जो आउटलाइन आ रही है डिस्क की, तो इसको अपन को करेक्शन करना पड़ेगा, है ना। चलिए आप अंदर चले। बस ठीक है। हम्म अब मुझे बताओ, पेन हो रहा है क्या यहाँ पे कहीं? नहीं कहीं दबाने पे नहीं है? नहीं। अब बताओ, यहाँ पे पेन है? ठीक है, इस तरफ हाँ, यही पॉइंट है, हाँ यहाँ से पूरे में फैल रहा है ना, सीधे वाले पैर में ही जाता है ना ये, वही मैं बोल रहा हूँ। ये दबाने पे है, ये देखो। ठीक। और यहाँ से आगे तो नहीं जा रहा दल, नहीं। बस इसी पैर में जाता है। हाँ, इधर देखो। इधर ही कंप्रेशन है ना, राइट साइड। तो ये डिस्क क्या है, इस तरफ जो खिसकी है, तो वो सीधे पैर में पूरा कंप्रेशन कर रही है। और ऊपर कहीं दर्द? नहीं, ऊपर कहीं पे भी नहीं है। ठीक है, पैर को ऊपर उठाओ, उसको मोड़ के नहीं, सीधा ऊपर उठाओ। कहीं कोई दर्द? खिंचाओ। नहीं कुछ नहीं। ठीक है, उल्टे वाले पैर में देखो, यहाँ पेन हो रहा है। यहाँ पेन हो रहा है। ठीक है, ये वाला पैर ऊपर उठाओ, कहीं कोई दिक्कत? नहीं। ठीक है, नीचे रख लो। अब आपका एडजस्टमेंट शुरू करते हैं ना, ऐसे ही रख लीजिए। लंबी एक सांस लो, बाहर करो, ढीला छोड़ दो शरीर। हाँ ऐसे, शाबाश। बस, लंबी सांस लो, बाहर कर दो, ढीला छोड़ कर। शाबाश शाबाश। लो लंबी सांस, बाहर करो, ढीला छोड़ो, बाहर करो। शाबाश। लंबी सांस लो, बाहर करो, ढीला छोड़ो। शाबाश। अब गर्दन ढीली करो, लंबी सांस लो, बाहर छोड़ो। ठीक है, मेरा नाम हबीब है। सर के बारे में मैंने सुना तो मैं यहाँ आया और इन्होंने जो किया कुछ रिलीफ हमको मिला है। हाँ बाबूजी, कहाँ से आए हैं आप? बिहार से। क्या नाम है आपका? MD हबीब। ठीक है, कहाँ दर्द था आपको? कमर में। अभी इलाज के बाद कैसा महसूस कर रहे हो? कुछ हल्का महसूस हुआ। हल्का महसूस हो रहा है? ठीक है बाबू।